अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज बिलाल। तो आज की इस वीडियो में हम यूनिवर्सल क्लिप लेंस के अनबॉक्सिंग और रिव्यू करेंगे जो मैंने दराज से बाय किया 101 रुपीज़ का। अगर आपने भी बाय करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके बाय कर सकते हैं। करता हूँ वीडियो को स्टार्ट, मिलते हैं वीडियो के साथ, लेट्स गो। ओके जी, यहाँ पे बॉक्स आ चुका है यूनिवर्सल क्लिप लेंस का। अब हम इसको अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। ओके जी, ये अनबॉक्सिंग हमने कर दिया है। और अच्छा जी, यहाँ पे सबसे पहले हमको यहाँ पे एक पाउच मिल जाता है जिसके अंदर हम अपने लेंस डाल के सेव कर सकते हैं। ये फिश लेंस से 180 डिग्री का, ठीक है, इसको भी साइड में करते हैं। और दूसरा जो लेंस हमको देखने को मिल जाता है माइक्रो लेंस। एक हमारे पास वाइड लेंस भी है और ये खुल भी जाता है। हम इसको खोल के देख लेते हैं, ठीक है, दो है। अच्छा, अगर आपने वाइड लेंस यूज़ करना है तो माइक्रो लेंस जब आप अटैच करोगे तो अब ये वाइड लेंस बनेगा, वरना तो ये वाइड लेंस काम नहीं होगा। और माइक्रो आप अलग से यूज़ कर सकते हैं। तो हम फिर टेस्ट करते हैं भाई कैसे इनका रिज़ल्ट है, ठीक है। ओके जी, मुझे दो चीज़ें जो अच्छी लगी है, एक तो इसकी प्राइस है और दूसरा इसका माइक्रो लेंस है, क्योंकि इस प्राइस में बहुत कुछ हमको मिल जाता है। और दूसरी बात कि इसका जो माइक्रो है यार बहुत अमेजिंग है, क्योंकि कोई भी मोबाइल मैक्रो जूमिंग नहीं करता होगा, कोई भी मोबाइल रिकमेंडिंग नहीं करता होगा, क्योंकि आने वाले दिन में शायद कोई रिकमेंड करता हो। और दूसरी बात, इसकी जो वाइड लेंस है और 180 डिग्री बिल्कुल बकवास है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी। या वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच जाए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।